हाय, आज मैं आपको HVAC 3D प्लान आर्किकैड में कैसे बनाएंगे इसके बारे में बताने जा रहा हूँ। आइए जानते हैं इस प्रोसेस को इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले आर्किकैड ओपन करें, MEP प्रोफाइल को सिलेक्ट करें, इसके बाद HVAC टूल को सिलेक्ट करें। सबसे पहले वाव बॉक्स को सिलेक्ट करें डायमेंशन को फॉलो करते हुए। फैन को कनेक्ट करें।
इसके बाद डक्ट टूल लें और इसे कनेक्ट करें वाल्व बॉक्स से। कृपया इस चैनल की सदस्यता लें और इस वीडियो को पसंद करें। अगर आपके पास वीडियो के लिए कोई सुझाव है तो कृपया टिप्पणी करें।